अदियात की कीमतों की मजीद उड़ान, मरीजों के लिए जिंदा रहना बन गया इम्तिहान। जान बचाएं या फिर 2 वक्त का खाना खाएं, महंगाई ने इलाज कराने के काबिल भी न छोड़ा। अदियात की बढ़ती कीमतों ने मरीजों को दोहरे अजाब में मुब्तला कर दिया। बढ़ती महंगाई के साथ अदियात पर भी महंगाई का कब्जा। महंगी दवाई मजीद महंगी हो गई। 20 रुपए में मिलने वाला पेन किलर का पत्ता अब 70 रुपए में मिलेगा। नज़ला हो या जुकाम, सोच कर जाए मेडिकल की दुकान, क्योंकि कीमतें सुनकर होंगे जेबों पर वार। खांसी, शुगर, ब्लड प्रेशर से दीगर अदियात की कीमतों में 30 से 40% का इजाफा हो चुका है। मेडिकल स्टोर के मालिकान का कहना है कि अदिया साज कंपनियां डॉलर की बढ़ती कीमतों और टैक्सेस का इजाफा जवाज बनाकर कीमतों में इजाफा कर देती हैं। शहरियों का कहना है कि अदियात की कीमतें कम की जाए ताकि गरीब आदमी कम पैसों में अपना इलाज करवा सके।